सोशल मीडिया पर आजकल एक अलग ही लेवल का ट्रेंड चल रहा है, तो कभी मोए मोए तो कभी ये। दोस्तों इस वीडियो में कमेंट कीजिए और जिस किसी भी कमेंट में होंगे 0 लाइक उसे एक लकी विनर को मिलेगा आईफोन 14 बिल्कुल फ्री। तो समय मत गवाइए, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए और अगर आपके कमेंट में होगा 0 लाइक तो आपको मिलेगा आईफोन 14 बिल्कुल फ्री। मतलब कहना क्या चाह रहे हैं भाई आप? ऐसा तो पॉसिबल हो ही नहीं सकता, कोई इतना अच्छा नहीं है जो तुम्हारे कमेंट पर लाइक ना करे, क्योंकि आजकल किसी को किसी की खुशी देखी नहीं जाती, कोई ना कोई तुम्हारे कमेंट पर लाइक कर ही देगा। और हाँ, भाई ने ऑडियंस को तो बता दिया आईफोन का क्या करना है, लेकिन मैं बताता हूँ भाई को आईफोन का क्या करना है। ज्यादा कुछ नहीं, बस आईफोन की बत्ती बनानी और फिर बताइए भाई को कहाँ रखनी है। काम बोले कर काम